कई लोगों के मुंह से हम ये मुहावरा जरूर सुनते हैं कि भगवान जब भी देता है छप्पड़ फाड़ कर देता है, और ऐसा होता भी है। बता दें आपको, प्रभु जब भी देते हैं तो छप्पड़ फाड़ कर देते हैं। एक साथ मनुष्य के जीवन में अच्छा बुरा होने लगता है, बहुत ज्यादा धन की बरसात होने लगती है। धन का आगमन इतनी तेजी से होता है कि हमें खुद इस बात का एहसास नहीं होता कि आखिर ये सब हो कैसे रहा है। जी हाँ, मनुष्य के जीवन में हर एक दिन कुछ अलग जरूर होता है। हर काली रात के बाद एक सुनहरी सुबह जरूर होती है। हर किसी के लिए शुभ और अशुभ जरूर होता है। जैसे रात के बाद सवेरा होना तय है, ठीक उसी प्रकार से दुखों के बाद खुशियों का आगमन होना भी तय है। इसी के चलते हमारे जीवन की रूपरेखा भी तैयार की जाती है। बता दें आपको, अब माता रानी प्रसन्न हो रही है और शेर पर सवार होकर कुछ राशि वाले जातकों को अपना आशीर्वाद दे रही हैं, जिसके चलते कुछ राशि को मनचाही सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। अब ज्योतिष के गुरु बता रहे हैं कि अब माता शेर पर सवार कर कुछ राशियों का भाग्य उदय करने वाली है। अब इनको हर काम में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। चलिए आपको बता देते हैं उन राशियों के बारे में जिन पर माता रानी कृपा कर रही हैं। वो राशियां हैं मेष, कन्या और वृषभ। आपको बता दें, अब इन 3 राशि के जातकों के जीवन में अपार धन की बारिश होने वाली है। ये जो भी काम करेंगे इनको लाभ जरूर मिलेगा। माता रानी का आशीर्वाद इन लोगों को मिलने वाला है। मनचाहा फल मिलने के पूरे योग बने हुए हैं। अब इनको विशेष लाभ होने के चांसेस बन रहे हैं। इनकी किस्मत पूरी तरह से चमकती हुई नजर आ रही। समाज में इन लोगों का मान सम्मान भी बढ़ता हुआ दिख रहा है। इसी तरह रोजाना ऐसी वीडियोस पाने के लिए देखते रहे हमारा चैनल, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।